नमस्कार फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका डिवाइन हेल्थ फ्रेयाशा के इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बात करने जा रहे हैं जो समस्या आज कई लोगों के जीवन में है। बैठते वक्त, उठते वक्त अगर हड्डियों में से कट कट जैसी आवाज़ें आती है तो समझ लीजिए कि आपका शरीर आपको एक अलर्ट की घंटी बजा के आपको सूचित कर रहा है। ये एक ऐसी आने वाली समस्या की निशानी है कि आपको सचेत हो जाना चाहिए। हड्डियों में से अगर कट कट की आवाज़ें आती हैं बैठते वक्त या उठते वक्त, सामान्य रूप से घुटनों में तो आती ही है। अब ऐसा नहीं रहा, दैनिक दिनचर्या ऐसी बिगड़ गई है हमारी कि बुढ़ापे में ही आवाज़ आती है। कई यंगस्टर्स को भी ये परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसका सीधा मतलब ये होगा कि आपके जॉइंट्स में ल्यूब्रिकेंट जो होता है बॉडी के अंदर का, वो कम होने लगा है। तो दो ऐसे उपाय करना आपको शुरू कर देना चाहिए। एक उपाय, जहाँ पे भी ये आवाज़ें आ रही है वहाँ पे आपको कपूर का तेल लगाना चाहिए। कपूर का तेल कैसे बनाना है वो मैं लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ, आज फिर से कह रही हूँ। कपूर का तेल बहुत ही इजीली आप घर में बना सकते हैं। उसमें आपको 100 ग्राम नारियल का तेल चाहिए और कपूर की 10 से 12 टिकिया उसमें मिला दी। सारे मिक्सचर को एक एयर टाइट कंटेनर में भर लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। धीरे धीरे कपूर की टिकिया अंदर डिज़ोल्व होनी शुरू हो जाएगी और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का कपूर का तेल बन जाएगा। तो जहाँ पे भी ये आवाज़ें आती है वहाँ पे आपको ये कपूर का तेल थोड़ा सा लगाना है और 2-5 मिनट तक आपको वहाँ मालिश करनी है। बहुत ही आसान सा उपाय। आप धीरे धीरे देखेंगे कि आवाज़ें बंद होने लगी हैं और अगर वो आवाज़ें आने के कारण आपको जॉइंट्स पेन होता है तो वहाँ पे भी आपको उसका प्रभाव देखने को मिलेगा। और दूसरा एक प्रयोग करना है जिसका एक वीडियो मैं पहले डाल चुकी हूँ और आज फिर से बता रही हूँ। रात में सोते समय अपनी बेली बटन में, मतलब अपनी नाभि में देवेल मतलब कैस्टर ऑयल बहुत ही इजीली अवेलेबल होगा घर में। उसकी 3-4 बूंदे थोड़ा सा उसे रब कीजिए ताकि अंदर उतरना शुरू हो जाए। 15-20 मिनट तक सीधे ही लेटे लीजिए। सोते समय ही करिएगा क्योंकि बैठे बैठे या उसके बाद आप चलना शुरू कर देंगे तो वो दिवेल बाहर निकल जाएगा। जब रात को सोने जाए तभी ये कीजिए। पूरी रात दिवेल धीरे धीरे करके अंदर उतरता जाएगा, नसों को खुलता जाएगा तो ल्यूब्रिकेंट जो आपका कम हो गया है वो धीरे धीरे बनना शुरू हो जाएगा। 2 सामान्य से प्राकृतिक उपाय आपको बहुत बड़ी शारीरिक समस्या से बचा देगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले, साथ वाला बेल आइकन दबा दीजिए और वीडियो अगर पसंद आता है तो कम से कम 3 लोगों को फॉरवर्ड करें और 3 ग्रुप में फॉरवर्ड करें। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे।